तो भाई मेरे को मेरे एक सब्सक्राइबर का मैसेज आया था, अभी उनके बोर्ड के एग्जाम खत्म ही हुआ है जस्ट, एंड उनको एक पीसी बिल्ड चाहिए कम बजट के अंदर जिसके ऊपर गेमिंग और एडिटिंग हो जाए। तो आदित्य भाई ये वीडियो आपके लिए है। इस पीसी बिल्ड की कॉन्फ़िगरेशन बहुत अच्छी रहने वाली है। इसमें हमने यूज करा है Ryzen 5 का प्रोसेसर 5500, एंड इसके अंदर मदरबोर्ड जो यूज करा है MSI ब्रांड का यूज करा है B450 MA Pro Max 2 रैम स्लॉट के साथ में। 8 GB की DDR4 3200 MHz में रैम यूज करी है। 256 GB NVMe SSD यूज करी है। 3056 GB का ग्राफिक कार्ड यूज करा है गेमिंग एडिटिंग में ताकि प्रॉब्लम ना आए। उसके बाद में पावर सप्लाई एनटेक की 550 वोट यूज करी है। 3 फैन का एक ARGB केस यूज करा है। टोटल बिल्ड की प्राइस तो 50,000 रुपए, बट आप लोगों के लिए सिर्फ और सिर्फ मिल जाएगा ये 47,000 रुपए, क्योंकि उन्होंने मेरे चैनल सब्सक्राइब कर रखा था।